देख रहे हो ये टैंकर आया हुआ है। टैंकर, ये मेरे पास टैंकर आया हुआ है। थोड़ा वो बोलते हैं कि इनमें थोड़ी डग है, ऑयल कराने, ग्रीस कराने का है इसमें, ये व्हील में। तो व्हील किस तरह से खोलने का मैं आपको दिखाऊं। पहले तो मैं एक 13 नंबर के ये जो ढक्कन आता है ये वाला, ऐसा ये 13 नंबर का लगेगा पाना 13 नंबर के पाने से 2 बोल्ट यहाँ, एक इधर और एक नीचे वाला, ये खोल लो। खोल लिया, ये ढक्कन बाहर निकाल लो। ऐसा ढक्कन आता है, कोई भी प्रकार का ढक्कन आता है, निकाल लो। अब क्या है, ये जो क्वार्टर पिन जो हम लगाते हैं ना, इसी जगह यहाँ पर ये खिला लगाते हैं। ये रहा, आप देख सकते हो। ये निकाल लो। बड़े वाला खिला हो तो यहाँ से कोई यहाँ से दबा हुआ होता है, वो सीधा कर लो और बाद में निकालो। ये तो छोटा है इसलिए जो निकल गया, छोटा ही वाला है। अब क्या है, इसे खोलने का, ये ना, पर पहले ये खोलने से पहले क्या करने का, अंदर किसी भी जगह पर झैक लगाने का आपको। किसी भी जगह झैक लगा लो, क्योंकि ये गिर ना जाए। झैक लगाने के बाद में ये नट खोलने की। मैंने यहाँ साइड में झैक लगा लिया है, आप देख सकते हो सही से। अब ये नट में खोलता हूँ। चलो भाई इधर आ जाओ, कैमरा पकड़ो। थोड़ा नज़दीक से दिखा, ऐसे हथौड़ी ले और ये कोई भी ले लो। ये नट यहाँ दो, देखो ये ऐसे खोलने का, ऐसे। इसमें कोई पाना नहीं लगता, ऐसे ही खुलता है। ये खुल गया, अब देख सकते आपके सामने। मित्रों, इसे निकालने में कोई दिक्कत नहीं है, कोई ज़बरदस्ती मत करना। पहले जैक सही तरीके से लगाने का। ये देखो, ये नट निकल गई आपके सामने। अब ये वॉशर निकल गया, पहले वाला। अब मैंने पहले से ही जैक तो लगा लिया है, अब इसे ऐसे लगा। ये देखो, अच्छा, ये एक वॉशर और ये बेरिंग आप देख सकते हो आपके सामने। ये निकाल ली मैंने। अब ये आगे का निकल, अब इसे बाहर निकालो। अब निकाल लिया सर। अब क्या है, ये बेरिंग यहाँ से धीरे से इसी कोई भी या लाग लगा के, कोई पेचकस हो या कोई भी हो, इसे धीरे से ऐसे घुमा घुमा के ले लो। अब मैं बाहर निकाल लेता हूँ, बाद में आपको दिखाता हूँ। हाँ मित्रों, देख लो, ये साफ़ सफाई करके अंदर ग्रीस भी डाल दिया है मैंने। अब मैं ग्रीस जो था वो थोड़ा सा मैंने डाल दिया है, और वहाँ पे बेरिंग में अब किस तरह से बिठाता हूँ वो आपको दिखाता हूँ। पहले ये अंदर वाली बेरिंग बाहर निकली थी, बाहर निकली ही नहीं थी, इसलिए वो वहीं से हमने साफ़ करके ग्रीस लगा लिया है। अब क्या करना है, अब देखो ये व्हील में चढ़ाता हूँ, आपको दिखाता हूँ। ये देखो, ये टायर मैंने बिठा दिया है। अब थोड़ा सा ग्रीस अंदर डाल दो, इस तरह से आमने सामने से। ग्रीस डालने के बाद अब क्या करते हैं, ये बेरिंग जो निकाली थी हमने, ये बेरिंग बिठा दो इस तरह से। हल्का हल्का सा अंदर दबाव डाल दो और बेरिंग आप वहाँ बैठ जाएगी। ग्रीस जितना ज़्यादा होगा वो बाहर निकल जाएगा, इसकी कोई दिक्कत नहीं है। अब क्या, उसका बड़ा वाला वाइसर जो हमने निकाला था वो लगा देते हैं ऐसे। अब ये 2 छोटे वाले थे वो लगा देंगे, और इनकी ये बड़ी नट देखो। ये लगा दिया, धीरे धीरे घुमाओ और इसे टाइट करो। थोड़ा सा जोर लगा के ऐसे ऐसे।
काटने। अब क्या है कि हो गया। अब इसे नट तो आती है, उसका पाना नहीं आता। ऐसे कोई भी चीज़ सुन लो, या हथौड़ा ले लो और धीरे धीरे ऐसे ऐसे टाइट कर लो। टाइट इतना करिएगा कि ज़्यादा टाइट ना हो और कम भी ना हो, अपने हिसाब से। इसे टाइट करके घुमाने का, ऐसे घुमा लिया, अच्छी तरह से घूमता है। और क्या है, ऐसे कर लेगा प्ले है कि नहीं, इसमें है नहीं, आप देख सकते हो कुछ भी नहीं है। और एक घूम रहा है अच्छी तरह से। और ज़्यादा ये नट कसने की भी ज़रूरत नहीं है, टाइट करने की ज़रूरत नहीं है। ज़्यादा टाइट करोगे तो क्या है कि व्हील जाम हो जाएगा, घूमेगा नहीं। ये थोड़ा घूमना चाहिए, ऐसे इजीली घूमना चाहिए। अब क्या है, इसका जो होल है ना, हम खिला जो बोलते हैं, इसे मिलाने का ऊपर ही आता है। ऐसे थोड़ा सा वापस ले लेते हम, तो हो गया। दिखाई ना दे तो क्या करने के, थोड़ा सा ग्रीस लो और बीच में छेद आता है यहाँ पर, ये दबाओ ऐसे। जहाँ भी को ऊपर छेद होगा उसको बाहर ग्रीस वहीं से निकलेगा। ये देख लो, यहाँ निकला, आप देख सकते हो ऊपर से रहा। अब हो गया। अब जो हमने खिला निकाला था, जो कोई बड़ा वाला आता है, वो छोटा, ये छोटा वाला है, ये डाल दिया और ऐसे लगा दिया। अब ये कंप्लीट हो गया, आप देख सकते हो। उसकी प्ले भी नहीं है, ऐसे। अब जो हमने ढक्कन खोला था, वो ढक्कन लगा लेने का। ढक्कन लगा लेने से पहले क्या कर, इनमें थोड़ा सा ग्रीस लगा लेना। जय महादेव। ऐसे थोड़ा थोड़ा ऐसे ग्रीस लगा लो, क्योंकि भीगा हुआ रहे। ऐसे ये लगा लिया। यहाँ छेद है, यहाँ छेद है, 2 होल। और इसे एक यहाँ है और ये यहाँ। कौशिक भाई पैसा આપવાના है કે તારીખ ઉઠતે जो बोल खोले थे वो लगा लेते। हाँ भाई, हाँ भाई, ये देख लो, ये हो गया। अब किसी भी टेलर हो, कोई भी टेलर हो, ये एंकर हो, कोई भी हो, इनकी एक ही तरह आता है। इनमें कोई आपको दिक्कत नहीं है। एक बार देख लिया, आपके दिमाग में जो आ गया तो ऐसे ही खुलता है। पीछे वाली पीछे रहेगी, आगे वाली आगे रहेगी। और इनमें कोई सेटिंग तो आता नहीं है। बस ऐसा ही करने का कि आपको लगा लो, लगाने के बाद ऐसे लगा नट टाइट कर दो। उनमें प्ले है कि नहीं है, तो जरा सा बहुत चेंज करो। और बहुत जो हार्ड हो जाए घूमने में तो थोड़ा कम करो, तो अच्छा हो जाए। अच्छा मित्रों, तो अब क्या है, आप एक मुझे सब्सक्राइब कर दो, लाइक दो और सब्सक्राइब कर दो, जिस तरह से हमारा काम करने का तजुर्बा और भी बढ़ता जाए। क्योंकि यहाँ के लोग बोलते हैं आपका सब्सक्राइब कम है, लेकिन सब्सक्राइब करो यार। हम जितना हमारे में दिमाग में जितना आता है हम आपको दिखाते हैं। अच्छा मित्रों, बापा सीताराम।